ਸਸਵੇਕਾਲ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਮੈਂ ਰਚਨਾ ਸੇਵਕ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਟੀਵੀ ਪੰਜਾਬ ਨਜ਼ਰ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੀਆਂ ਚੋਣਵੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਤੇ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ 12ਵੇਂ ਦਿਨ ਵੀ ਸ਼ੰਭੂ ਅਤੇ ਖਨੌਰੀ ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਡਟੇ ਰਹੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਮਾਰਚ ਕਰਨ ਦਾ ਫੈਸਲਾ 29 ਫਰਵਰੀ ਤੱਕ ਟਾਲਿਆ ਅੱਜ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਿਆ ਸ਼ੁਭਕਰਨ ਸਿੰਘ ਦਾ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਵਧਾਈ ਰਜਿੰਦਰਾ ਹਸਪਤਾਲ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਮਜ਼ੋਰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਤੇ ਗੋਲੀਆਂ ਚਲਾ ਰਹੇ ਪੁਲਿਸ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਇਸ ਜ਼ੁਲਮ ਪ੍ਰਤੀ ਸੂਬਾ ਸਰਕਾਰ ਮੂਕ ਦਰਸ਼ਕ ਬਣੀ ਸਿੱਧੂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਪ੍ਰਗਟ ਸਿੰਘ ਨੇ ਵਿੰਨੇ ਸੀਐਮ ਮਾਨ ਤੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਸੁਖਪਾਲ ਖਹਿਰਾ ਨੇ ਮਾਨ ਤੇ ਲਗਾਏ ਕੇਂਦਰ ਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਕਾਰ ਅੱਗੇ ਗੋਡੇ ਟੇਕਣ ਦੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਖਹਿਰਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮਾਨ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਹਰਿਆਣਾ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਗੁੰਡਾਗਰਦੀ ਖਿਲਾਫ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਸਰਕਾਰ ਚਾਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਆਰੋਪੀਆਂ ਤੇ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸੀ ਜ਼ੀਰੋ ਐਫਆਈਆਰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਧਰਨੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਜੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਧਾਮੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਹੱਦ ਤੇ ਚੀਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਂਗ ਪੱਕੇ ਬਾਰਡਰ ਬਣਾਏ ਅਜਿਹੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕਰਵਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਬੇਗਾਨਗੀ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਅਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਆਗਾਮੀ ਲੋਕ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਲਈ ਕੀਤੀ ਸੀਟਾਂ ਦੀ ਵੰਡ ਦਿੱਲੀ ਦੀਆਂ 4 ਸੀਟਾਂ ਤੇ ਆਪ ਅਤੇ ਕਾਂਗਰਸ 3 ਸੀਟਾਂ ਤੇ ਲੜੇਗੀ ਚੋਣ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਸੀਟ ਤੇ ਉਤਰੇਗਾ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਉਮੀਦਵਾਰ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਦੋਵੇਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਲੜਨਗੀਆਂ ਤੇ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ ਅੱਜ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਦਾ 12ਵਾਂ ਦਿਨ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਸ਼ੰਭੂ ਅਤੇ ਖਨੌਰੀ ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਡਟੇ ਹੋਏ ਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਵੱਲ ਮਾਰਚ ਕਰਨ ਦਾ ਫੈਸਲਾ 29 ਫਰਵਰੀ ਤੱਕ ਟਾਲ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਸ਼ੰਭੂ ਅਤੇ ਖਨੌਰੀ ਸਰਹੱਦ ਤੇ ਅੱਜ ਸ਼ਾਮ ਕੈਂਡਲ ਮਾਰਚ ਕੱਢਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਸ ਵਿਚਾਲੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ 7 ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਵਿੱਚ ਮੋਬਾਈਲ ਇੰਟਰਨੈਟ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਵਧਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਉਧਰ ਕਥਿਤ ਤੌਰ ਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਗੋਲੀ ਨਾਲ ਮਾਰੇ ਗਏ ਕਿਸਾਨ ਸ਼ੁਭਕਰਨ ਸਿੰਘ ਦਾ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਚੌਥੇ ਦਿਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਿਆ ਉਸ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਰਜਿੰਦਰਾ ਹਸਪਤਾਲ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਮੁਰਦਾ ਘਰ ਵਿੱਚ ਰੱਖੀ ਗਈ ਹੈ ਪਰਿਵਾਰ ਅਤੇ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀ ਦੇ ਲੋਕ ਆਰੋਪੀਆਂ ਖਿਲਾਫ਼ ਕੇਸ ਦਰਜ ਕਰਨ ਤੇ ਇਨਸਾਫ਼ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਰਜਿੰਦਰਾ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਅਚਾਨਕ ਸੁਰੱਖਿਆ ਵਧਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਸ਼ੁਭਕਰਨ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਉਸ ਦੇ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਤੇ ਅੰਤਿਮ ਸੰਸਕਾਰ ਲਈ ਮਨਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਨੌਜਵਾਨ ਕਿਸਾਨ ਸ਼ੁਭਕਰਨ ਸਿੰਘ ਦੀ ਮੌਤ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਗਰਮਾਉਂਦਾ ਹੋਇਆ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਪੂਰੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਲਾ ਦਿਵਸ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਸਿਆਸੀ ਬਿਆਨਬਾਜ਼ੀ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਵੀ ਲਗਾਤਾਰ ਜਾਰੀ ਹੈ ਸ਼ੁਭਕਰਨ ਸਿੰਘ ਦੀ ਮ੍ਰਿਤਕ ਦੇਹ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਰਜਿੰਦਰਾ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਫਿਲਹਾਲ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਵੀ ਕੁਝ ਸਖ਼ਤ ਪ੍ਰਬੰਧ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਸਨ ਪਰ ਹੁਣ ਪੁਲਿਸ ਵੀ ਸਖ਼ਤੀ ਕਰਦੀ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਮੋਰਚਰੀ ਦੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਬੈਰੀਕੇਡਿੰਗ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਜੋ ਕੋਈ ਵੀ ਉੱਧਰ ਨਾ ਆ ਜਾ ਸਕੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਆਮ ਪਬਲਿਕ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਰਸਤਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਦੱਸਦੀ ਕਿ ਮ੍ਰਿਤਕ ਕਿਸਾਨ ਸ਼ੁਭਕਰਨ ਸਿੰਘ ਵਾਸਤੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਵੀ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਮ੍ਰਿਤਕ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ 1 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਸਹਾਇਤਾ ਰਾਸ਼ੀ ਦੇਣ ਲਈ ਕਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹ ਵੀ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮ੍ਰਿਤਕ ਦੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰੀ ਨੌਕਰੀ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਮ੍ਰਿਤਕ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਅੰਤਿਮ ਸੰਸਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਵਿਰੋਧੀਆਂ ਨੇ ਵੀ ਸੂਬਾ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਕਾਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਸ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਸਵਾਲ ਖੜੇ ਕੀਤੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ FIR ਦਰਜ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਹੋਵੇਗਾ ਪਰ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਸੂਬੇ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਸਖ਼ਤ ਕਾਰਵਾਈ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਮਾਮਲਾ ਕਾਫ਼ੀ ਗੰਭੀਰ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਸਿੱਧੇ ਸਵਾਲ ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਕਾਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਅਤੇ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਕਾਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖੜੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸਾਨ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਹਾਲਾਂਕਿ ਕੁਝ ਕਿਸਾਨ ਅੱਗੇ ਵਧਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਵਾਸਤੇ ਅਥਰੂ ਗੈਸ ਦੇ ਗੋਲੇ ਵਰਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਗੋਲੀਆਂ ਤੱਕ ਚਲਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਹਰਿਆਣਾ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਗੋਲੀ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੀ ਸ਼ੁਭਕਰਨ ਸਿੰਘ ਹੋਇਆ ਸੀ ਜਿਸ ਦੀ ਜਾਨ ਚਲੀ ਗਈ ਤੇ ਹੁਣ ਸ਼ੁਭਕਰਨ ਸਿੰਘ ਦੀ ਮ੍ਰਿਤਕ ਦੇਹ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਰਜਿੰਦਰਾ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਈ ਹੈ ਦੇਖਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਕਦੋਂ ਸ਼ੁਭਕਰਨ ਸਿੰਘ ਦਾ ਅੰਤਿਮ ਸੰਸਕਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਫੈਸਲਾ ਲੈਂਦੀਆਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਸਕੱਤਰ ਅਨੁਰਾਗ ਵਰਮਾ ਨੇ ਅੱਜ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਮੁੱਖ ਸਕੱਤਰ ਸੰਜੀਵ ਕੌਸ਼ਲ ਨੂੰ ਪੱਤਰ ਭੇਜ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਪ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਸੌਂਪਣ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਜੋ ਰੋਹਤਕ ਵਿੱਚ ਇਲਾਜ ਅਧੀਨ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਕਾਂਗਰਸ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਸੂਬਾ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਇਸ ਕਦਮ ਨੂੰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਲੰਗਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਪ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੁੱਟਿਆ ਗਿਆ ਤੇ ਅਗਵਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੁਣ ਉਹ ਰੋਹਤਕ ਦੇ PGI ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਦਾਖਲ ਹੈ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਗੋਲੀਆਂ ਚਲਾ ਰਹੇ ਹਰਿਆਣਾ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਇੱਕ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਜ਼ੁਲਮ ਪ੍ਰਤੀ ਸੂਬਾ ਸਰਕਾਰ ਮੂਕ ਦਰਸ਼ਕ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਚਿੱਠੀਆਂ ਲਿਖਣ ਦੀ ਥਾਂ ਆਰੋਪੀਆਂ ਖਿਲਾਫ਼ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ
ਸਿੱਧੂ ਅਨੁਸਾਰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਰਾਜਾਂ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਅਤੇ ਖੇਤਰੀ ਪ੍ਰਭੂ ਸੱਤਾ ਨੂੰ ਹਰਿਆਣੇ ਅੱਗੇ ਸਮਰਪਿਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਜ਼ੁਲਮ ਸਹਿਣਾ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਨ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਪਾਪ ਹੈ। ਉਧਰ ਕਾਂਗਰਸ ਵਿਧਾਇਕ ਪ੍ਰਗਟ ਸਿੰਘ ਨੇ ਵੀ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਖਿਲਾਫ਼ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਨਾ ਕਰਨ ਤੇ ਸੀਐਮ ਮਾਨ ਤੇ ਤਿੱਖੇ ਹਮਲੇ ਕੀਤੇ ਨੇ। किसान अंदोलन के दौरान खनौरी सरहद के उत्ते हुई शुभकरण सिंह की मौत का मामला भखदा होया दिखाई दे रहा है। एक पासे किसान डटे हुए ने ते दूजे पासे सियासत भी पूरी तरह गरमा गई है। कांग्रेसी लीडरां ने सरकार की कारगुजारी के उत्ते वड्डे सवाल खड़े किए ने। नवजोत सिंह सिद्धू ने एक वीडियो सांझी की है जिदे विच एक पुलिस मुलाजम गोलियां चलाउंदा होया दिखाई दे रहा है ते नाल ही उन्होंने लिखा है कि खनौरी सरहद ते शुभकरण की मौत कि यह इकट्ठ करन ते शांतमई विरोध प्रदर्शन के मौलिक अधिकार की मौत है। उन्होंने कई तरह के सवाल खड़े किए ने। अगे वो लिखते ने कि उसनु किसने मारिया अते गोली मारन वाले दोषी की पहचान कौन करेगा। कि यह बीजेपी सीएम मनोहर लाल खट्टर जिसने केंद्र सरकार की मिली भुगत नाल गैर हथियारबंद शांतमई प्रदर्शन कर रहे किसानों ते गोली चलाउण दे हुक्म दिते जां पंजाब दे सीएम भगवंत मान किस दी जमीन ते एक घटना वापरी। कि यह सियासी मौत है जां लोकतंत्र की मौत। उन्हें एक होर वड्डा अहम सवाल खड़ा किया है। वह कहते हैं कि इसकी जिम्मेवारी कौन लवेगा, मनोहर लाल खट्टर केंद्र सरकार ते जां फिर भगवंत मान। नवजोत सिंह सिद्धू वालों कई तरह के सवाल खड़े किए गए ने। दूजे पासे कांग्रेसी लीडर प्रगट सिंह ने भी इस मामले दे विच अपना प्रतिकरण दिता है। उन्होंने भी नवजोत सिंह सिद्धू वांग ही सोशल मीडिया के उत्ते एक पोस्ट सांझी की है। प्रगट सिंह लिखते ने शहीद होए किसान शुभकरण सिंह दा कतल करन वालियां खिलाफ 50 घंटियां बाद भी FIR दर्ज नहीं हुई। इस दे अलावा पंजाब दी हद अंदर आके भनतोड़ करन ते अलग FIR दर्ज की जानी सी, वह भी नहीं हुई। कानूनी प्रक्रिया अनुसार हमला होने तो बाद अते डॉक्टरी MLR बाद जो FIR पुलिस ने दर्ज कर लेनिया सन उन्हां नूं दर्ज करन तों किसने रोकिया होया। भगवंत मान जी, तुसी सिर्फ नाम दे गृह मंत्री हो, पंजाब दे बार्डर कदों बंद करने ने, कदों पंजाब सरकार FIR दर्ज करूगी, ए भी भाजपा तय करूगी। प्रगट सिंह ने भी कई तरह के वड्डे सवाल खड़े किए ने। उन्हां दा कहना है कि इन्ने घंटे बीतन के बावजूद अजे तक इस मामले दे विच कोई भी कार्रवाई नहीं की गई। तुहानूं दस दईए कि पटियाला दे रजिंदरा हस्पताल दे विच शुभकरण सिंह दी मृतक देह नूं रख्या गया है। पुलिस वालों भी सख्त पहरा दिता जा रहा है। हुण देखना होगा कि आने वाले समय दे विच मामला की मोड़ लैंदा है। कांग्रेस दे सीनियर लीडर सुखपाल सिंह खहरा ने मुख्यमंत्री भगवंत मान ते किसान अंदोलन दे मामले ते चुप्पी धारण दे आरोप लगाए ने। खहरा ने कहा कि हरियाणा की पुलिस ने शरेआम पंजाब की हद अंदर दाखिल होकर गुंडागर्दी की। नौजवान किसान शुभकरण सिंह नूं शहीद कर दिता गया। पुलिस की गोलीबारी 200 के करीब किसान फट्टड़ होए। हरियाणा पुलिस ने कई नौजवानों नूं बोरियां च पा के अगवा कर लिया अते उन्हां नाल कुटमार की। अजिहा ही एक नौजवान प्रितपाल सिंह रोहतक के PGI हस्पताल च गंभीर हालत च दाखिल है। खहरा अनुसार इनियां वधीकियां होने के बाद भी मुख्यमंत्री भगवंत मान ने हरियाणा के मुलाजमान खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की है। खहरा ने कहा कि सीएम मान चाहण तो शुभकरण के मापिया के बयान से पंजाब के किसी भी थाने च 0 FIR दर्ज की जा सकती है। खहरा ने चेतावनी दिंदिया कहा कि जेकर भगवंत मान ने अजे भी कोई कार्रवाई ना की तो कांग्रेस किसानों के हक च वड्डा संघर्ष छेड़न लई मजबूर होवेगी। एक पासे किसान अंदोलन ते दूजे पासे सियासत दोवें ही पखे हुए ने। किसान अपनियां मंगां नूं लैके प्रदर्शन कर रहे ने ते सियासी लीडर बयान दे रहे ने। खासकर आम आदमी पार्टी की सूबा सरकार विरोधियों के निशाने ते आई हुई है। हुण सुखपाल खहरा ने भी आम आदमी पार्टी की कारगुजारी के उत्ते वड्डे सवाल खड़े किए ने। सुखपाल खहरा का कहना है कि हैरानी की गल तो यह है कि शुभकरण सिंह के कतल मामले दे विच अजे तक कोई भी कार्रवाई नहीं की गई। नाल ही उन्होंने 200 तो वध किसानां दा जिक्र भी किया है जिहड़े किसानी अंदोलन के दौरान जख्मी हुए ने। उन्होंने कहा कि हरियाणा पुलिस पंजाब दे विच आके कार्रवाई कर रही है पर पंजाब सरकार कोई भी कार्रवाई नहीं कर रही। सुखपाल खहरा ने अफसरां दे उत्ते भी वड्डे सवाल खड़े किए ने। उन्होंने कहा कि इन्होंने सारे मामलों दे विच हुण तक FIR दर्ज क्यों नहीं की गई। 12 फरवरी का किसानों का बड़ा वड्डा अंदोलन चल रहा शंभू ते खनौरी बॉर्डर दे विच उत्ते और बड़ी जद्दोजहद हो रही है और ये पिछले कोई 11-12 दिनों दे विच बहुत तशद्द ढाया गया हरियाणा की पुलिस वालों केंद्र की सरकार वालों। पहला तो बहुत फट्टड़ किए गए, टेयर गैस शेलिंग हुई, रबर बुलेट्स चलिया और ये दरम्यान ही एक साडा नौजवान जड़ा है शुभकरण सिंह जड़ा बठिंडे दे पिंड बल्लो पिंड दा रहण वाला वा इहदा कतल हो गया और इहदे सिर विच गोली मारी सीधी। और पहला कहिंदे सी जी गोलियां नहीं चलदियां जी, हुण तां ट्विटर ते सोशल मीडिया के उत्ते डायरेक्टली बंदूक चलाउंदे भी जिहड़े हरियाणा पुलिस के यूनिफॉर्म विच ने वो
सारा कुछ तुहाडे जग जाहिर हो चुका हूँ। ये कतल नूं भी होए नूं कई दिन हो गए ने। इहदी जिहड़ी बॉडी सीगी ओह उन्होंने शायद पटियाला हॉस्पिटल रख छड्डी आ और उन्होंने कहा इहदा अंतम संस्कार उदों तक नहीं करांगे जद तक तुसीं सानूं इहदा इंसाफ नहीं दिओ। इहदे तों अलावा लगभग कोई 200 तों उत्ते किसान चंगा मतलब की कहिंदे हुंदे कि वड्डे पद्धर दे उत्ते उन्हां दे ओह जख्मी होए ने। किसी दीआं कईआं दे कई कोई टांके लगे, किसी दी लत्तां टुट गईआं, किसी दे होर गोलियां बुलेट वाली मारी जाए। एक जरा सा मेरा साडा साथी है मीडिया का नील भुलिंदर सिंह, वह मसी अख बची, बहुत कई टांके लगे, ज्यादा इंजरी सस्टेन कीतियां, बहुत मतलब की कहें कि वाइड स्प्रैड इस अंदोलन के तशद्दद सामने नजर आ गया। धुआं ही धुआं उड रहा वा, तुसी सब ने देख लिया सारा कुछ फेसबुक से, ट्विटर से, इंस्टाग्राम के उत्ते। और ये दरम्यान एक खबर आई कि आ मेरे को फोटो एक हैगी, तुसी देख लिया, ये नौजवान हैगा वा प्रीतपाल सिंह, तुसी देख सकते हो ये इस वक्त इहदी लत्तां तोड़ियां होईयां ने, इहदे मूंह दे उत्ते सारी बड़ियां सिवियर इंजरीज आ। इह इस वक्त पिया होया वा PGI जिहड़ा रोहतक हरियाणे दे विच। और जानकारी यह मिली, तुसी पहलां भी सुन लिया होना कि कुछ हरियाणा पुलिस ने अपने नौजवान जिहड़े बोरियां च पा के चक के लै गए और उत्थे इहनूं जाके चंगा इहनूं पुलिस टॉर्चर कुटपार करके ते इहनूं हुण उत्थे दाखिल कराता। और क्या यह गया वा कि जी, और पता यह लग्या कि इहदे ते उल्टा हरियाणा पुलिस ने 307 का मुकदमा दर्ज करता। मतलब साडे मुख्यमंत्री साहब भगवंत मान ने अज ताईं एक भी छोटी मोटी FIR भी नहीं की। दस दी कि किसान अंदोलन भखदा दिखाई दे रहा है, वक्त-वक्त जथेबंदियां अपनी मंगां नूं लैके संघर्ष कर रही ने, ते दूजे पासे होर जथेबंदियां भी वक्रे तरीके दे नाल प्रदर्शन करदिया इन्हां दा साथ दे रही ने। पंजाब दे नाल नाल हुण हरियाणा दे विच वी किसान सड़कां ते उतर आए ने। देखना होगा कि आने वाले समय दे विच किसान अंदोलन की मोड़ लैंदा है। शंभू बॉर्डर ते पंजाब दे किसान पिछले कई दिनों तो अपनी मंगां नूं लैके रोस प्रदर्शन कर रहे ने। किसानों के धरने में अज श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के प्रधान हरजिंदर सिंह धामी भी पहुंचे। उन्होंने संघर्ष कर रहे किसान भरावां की चढ़ती कला लई अरदास कीती अते अपने हत्थी लंगर वरताया। धामी ने कहा कि किसान अपनियां हक्की मंगां लई अंदोलन कर रहे हैं, उन्होंने अपने देश की राजधानी दिल्ली जाण दा पूरा अधिकार है, पर सरकार ने हरियाणा पंजाब की हद ते अजिहे पक्के बॉर्डर उसार दिते ने जिवें भारत पाकिस्तान ते चीन का बॉर्डर होवे। धामी ने कहा हरियाणा की पुलिस ने पंजाब अंदर आके शरेआम धक्केशाही की, पर साड़ी सरकार कोई कार्रवाई नहीं कर रही। अजिहियां घटनावां ही सिखां नूं बेगानगी का अहसास करवांदियां ने। धामी ने इन्ने जुल्मां दे बावजूद किसानां वल्लों संजम रखण की शलाघा भी की है। किसान अपनियां मंगां नूं लैके संघर्ष कर रहे ने, किसान दिल्ली जाना चाहुंदे ने, पर हरियाणा सरकार ने राह दे विच रोकां ला के किसानां नूं उत्थे ही रोकिया होया है। वख-वख जथेबंदियां अते संस्थावां किसानां दे हक च डटदियां दिखाई दे रहियां ने। श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी दे प्रधान हरजिंदर सिंह धामी भी शंभू बैरियर ते पहुंचे। हरजिंदर सिंह धामी दा कहना है कि केंद्र सरकार, हरियाणा सरकार अते सूबे दी मान सरकार ने लोकतंत्र दा दिवाला कट दिता है। उन्हां सरकारां दी कारगुजारी दे उत्ते सवाल खड़े कीते ने। बहुत समयां तों पंजाब दी जिहड़ी किसानी आ वह बहुत बुरी तरह पीड़ित रही है। मैं आप भी क्योंकि किसान हाँ, तो मैं 1968 के कणक के रेट से डीजल के रेट जोड़े वो मैं अपने मन में लादा सी 65 पैसे लीटर पीपियां अभी तेल लियाने होंगे। कणक का मुल जोड़ा उदो 215 रुपये, अज हूँ 2024 से कणक का मुल 2100-2200 रुपया होया, तो डीजल का मुल 80 गुणा नहीं 100 गुणा बढ़ गया। इस तर्ज के उत्ते चाहे उस वेले दवाइया का इस्तेमाल घट होंदा सी, सोधे हुए बीज जिहड़ी लागत जिमीदार की आ मेरा ख्याल उहदी उन्नी लागत नहीं पूरी होंदी, उन्ना खर्च नहीं पूरा होंदा जिन्ना उहदे फसल दी उहनूं पैसे मिलदे। सो पिछले साल लगातार 13 महीने दिल्ली के शंभू बार्डर से टिकरी के बार्डर के उत्ते मोर्चे लगे रहे। वो बिल जिहड़े 3 सी वह वापस होए, पर इन्हीं कुछ वायदे किए थे कि मिनीमम सपोर्ट प्राइस जिहड़ी MSP आ उहनूं असीं लागू करांगे, पर नहीं किया। और गल्लां बातां सारियां टुटण तों बाद लोकतंत्र का एक ढंग हुंदा कि हर एक बंदे नूं अधिकार आ अपनी आवाज़ बुलंद करे, तो असीं भारत दे विच इहनूं चौथा पिलर लोकतंत्र नूं मानदे हां।
पर मैं देखदा भी लोकतंत्र का दुवाला कढ दिता हरियाणा सरकार ने, सेंटर की सरकार ने, पंजाब की सरकार ने, कि जे जिमीदार उत्थे जाण नूं दिल्ली तैयार आ ते तुहानूं की दिक्कत आ। आ जिदा पाकिस्तान चाइना हिंदुस्तान का बार्डर हुंदा, इदा बार्डर बना के बहुत सारे जिमीदार फटण कीते। एक साडा बच्चा परसों उन्हूं गोली मार दी, इन्होंने शहीद कर दिता। एक चाचो की गुरदासपुर का किसान सीगा 63-64 साल का, वह बेचारा अपनी जान गवा बैठा। होर कई लत्तां कईआं दीआं टुटीआं आ, फटण होइआ। एवें महसूस हुंदा वी जिद्दां शायद पंजाब दे लोकां नूं शंभू तों गांह, पंजाब इन्हां दा अपना मुल्क ही नहीं। दस दी कि किसान अपनियां मंगां दे लई संघर्ष कर रहे ने। 3 खेती कानून वापस करवाउण लई वी किसान दिल्ली पहुंचे सन ते लंबा समां दिल्ली दे विच प्रदर्शन कीता ते हुण वी किसान दिल्ली वल कूच करना चाहुंदे ने, पर हरियाणा सरकार उन्हां नूं अगे नहीं वधन दे रही। देखणा होवेगा कि आउण वाले समें दे विच किसान अंदोलन की मोड़ लैंदा है। कांग्रेस अते आम आदमी पार्टी ने आगामी लोकसभा चोणां लई अज सीटां दी वंड दा ऐलान कर दिता है। इस तहत दिल्ली दीआं 4 सीटां ते आप अते कांग्रेस 3 सीटां ते चोण लड़ेगी। इस दे नाल ही आम आदमी पार्टी गुजरात दी भरूच अते भावनगर सीट अते हरियाणा दी कुरुक्षेत्र लोकसभा सीट ते भी चोण लड़ेगी। कांग्रेस दे सीनियर आगू मुकुल वासनिक ते आम आदमी पार्टी दे आगूआं संदीप पाठक, सौरभ भारद्वाज अते आतिशी ने एक सांझी प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान सीटां दी वंड दा ऐलान कीता। आप आगू संदीप पाठक ने कहा कि आप अते कांग्रेस ने पंजाब विच लोकसभा चोणां वख-वख लड़न दा फैसला कीता है। उन्हें कहा कि चंडीगढ़ लोकसभा सीट नूं लैके लंबी चर्चा हुई अते आखिर यह फैसला होया कि कांग्रेस इत्थों अपना उम्मीदवार खड़ा करेगी। आम आदमी पार्टी अते कांग्रेस ने लोकसभा चोणां नूं लैके रस्मी तौर दे उत्ते ऐलान कर दिता है कि उन्हां दा इंडिया गठजोड़ दे तहत समझौता हो चुकिया है। यह समझौता खासकर दिल्ली, हरियाणा, गुजरात, चंडीगढ़ अते गोवा दीआं सीटां ते होया है। आम आदमी पार्टी अते कांग्रेस दे सीनियर लीडरां वल्लों इस समझौते दा रस्मी तौर दे उत्ते प्रेस कॉन्फ्रेंस करदिआं ऐलान कीता गया। पिछले कुछ समय से इंडिया गठबंधन के विभिन्न राजनीतिक दलों के साथ में लोकसभा के सीट शेयरिंग को लेकर चर्चा चलते रही, और आपको इस बात की जानकारी है कि 2 दिन पहले ही समाजवादी पार्टी के साथ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी का सीट शेयरिंग को लेकर समझौता हुआ। उसकी घोषणा लखनऊ से हुई। समाजवादी पार्टी को 1 सीट लोकसभा की, खजुराहो ये मध्य प्रदेश में देने का भी ऐलान लखनऊ से किया गया। पिछले दिनों में आम आदमी पार्टी के साथ लंबी चर्चा हुई और चर्चा के उपरांत भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच सीटों को लेकर समझौता हुआ है, जिसको आपके समक्ष यहां पर मैं रखने का काम करूंगा। मुझे खुशी है कि 2 महत्वपूर्ण राजनीतिक दल इंडिया गठबंधन के आने वाला लोकसभा चुनाव का पूरा जिम्मा एक साथ संभालेंगे, और जिस तरह की परिस्थितियां आज मुल्क में बनी है, जो चुनौतियां हमारे लोकतंत्र और हमारे संविधान के सामने बनी है, उनका मुकाबला करने के लिए इंडिया गठबंधन पूरी तरह से सशक्त तरीके से उसका मुकाबला करने के लिए तैयार है। और उसी कड़ी में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस पार्टी का सीटों को लेकर समझौता हुआ। दिल्ली लोकसभा में 7 सीटें हैं, आम आदमी पार्टी 4 पे लड़ेगी। वो 4 सीटें नई दिल्ली, वेस्ट दिल्ली, साउथ दिल्ली और ईस्ट दिल्ली। कांग्रेस पार्टी 3 सीटों पर दिल्ली में चुनाव लड़ेगी, चांदनी चौक, नॉर्थ ईस्ट और नॉर्थ वेस्ट।
इस समझौते के मुताबिक दिल्ली के 4-3 के फार्मूले नाल इंडिया अलायंस अपनी चोन लड़ेगा। 7 लोग सभा सीटा के 4 सीटा आम आदमी पार्टी के हिस्से आई ने ते 3 सीटा के उत्ते कांग्रेस चोन लड़ेगी। इस तों अलावा चंडीगढ़ वाली सीट भी कांग्रेस के हिस्से आई है। श्रोमणी अकाली दल के सीनियर आगू बिक्रम मजीठिया ने आम आदमी पार्टी ते कांग्रेस नूं गठजोड़ करन ते वधाई दित्ती है। इस नाल ही तंज कसदिया बिक्रम मजीठिया ने कहा कि अरविंद केजरीवाल ते भगवंत मान कांग्रेस लीडरां नूं भ्रष्टाचारी दसदे सन, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੋਰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ। ਕੀ ਹੁਣ ਉਹ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਵਾਸ਼ਿੰਗ ਮਸ਼ੀਨ ਨਾਲ ਦਾਗ ਮੁਕਤ ਹੋ ਗਏ ਨੇ? ਮਜੀਠੀਆ ਨੇ ਕਾਂਗਰਸ ਲੀਡਰ ਤੇ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੇ ਆਗੂ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਪ੍ਰਧਾਨ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਨੂੰ ਵੀ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਮਾਨ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਗਲਤ ਨੀਤੀਆਂ ਤੇ ਸਵਾਲ ਚੁੱਕਣਗੇ। ਮਜੀਠੀਆ ਅਨੁਸਾਰ ਕਾਂਗਰਸ ਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਭਰ 'ਚ ਆਗਾਮੀ ਚੋਣਾਂ ਲਈ ਗੱਠਜੋੜ ਕਰ ਲਿਆ। ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਸਿਰਫ ਦਿਖਾਵੇ ਲਈ ਹੀ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਚੋਣ ਲੜ ਰਹੇ ਨੇ। ਲੋਕ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਾਂਗਰਸ ਅਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਗੱਠਜੋੜ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਸੀਟਾਂ ਦੀ ਵੰਡ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਸਹਿਮਤੀ ਬਣ ਗਈ ਹੈ। ਇਸ ਦਾ ਰਸਮੀ ਐਲਾਨ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਰਦਿਆਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰਾਂ ਅਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਲੀਡਰਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਅਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦਿੱਲੀ, ਹਰਿਆਣਾ, ਗੁਜਰਾਤ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ, ਗੋਆ 'ਚ ਰਲ ਕੇ ਚੋਣ ਲੜੇਗੀ। ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਲੀਡਰ ਬਿਕਰਮ ਸਿੰਘ ਮਜੀਠੀਆ ਨੇ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਤੀਕਰਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਅਕਾਊਂਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਪੋਸਟ ਪਾਈ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅੱਜ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ, ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ, ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਤੇ ਰਾਜਾ ਬਰਾੜ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਤੋਂ ਵਧਾਈ ਦੇ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਗੱਠਜੋੜ ਹੋ ਗਿਆ। ਜਿਹੜੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਤੇ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸੀ ਚੋਰ ਨੇ, ਕਾਂਗਰਸੀ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰੀ ਨੇ, ਅੱਜ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਵਧਾਈ ਹੈ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਸ਼ਿੰਗ ਮਸ਼ੀਨ 'ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਸਾਰੇ ਚਾਰਜਿਸ ਤੋਂ ਮੁਕਤ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਫਰੈਂਡਲੀ ਮੈਚ ਹੋਵੇਗਾ, ਪਰ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਪੰਜਾਬੀ ਸਭ ਜਾਣਦੇ ਨੇ। ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜੀ ਨੂੰ, ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੂੰ, ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ, ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਵਧਾਈ ਦੇ ਰਿਹਾ ਕਿ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡਾ ਗੱਠਜੋੜ ਹੋਊਗਾ। ਜਿਹੜੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਅਤੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸੀ ਚੋਰ ਨੇ, ਕਾਂਗਰਸੀ ਕਰਪਟ ਨੇ, ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਵਧਾਈ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਡਿਟਰਜੈਂਟ ਪਾਊਡਰ ਤੋਂ, ਜਿਹੜਾ ਨਿਰਮਾ ਤੋਂ ਵੀ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਵੱਧ ਸਫੇਦੀ ਲਿਆਉਂਦਾ, ਉਹਦੇ 'ਚੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ, ਵਾਸ਼ਿੰਗ ਮਸ਼ੀਨ 'ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਚਾਰਜਿਸ ਤੋਂ ਰਹਿਤ ਮੁਕਤ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ। ਜ਼ਰੂਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਓ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਗੱਠਜੋੜ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋਇਆ, ਦਿੱਲੀ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਠੇ, ਗੁਜਰਾਤ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਠੇ, ਗੋਆ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਠੇ, ਹਰਿਆਣੇ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਠੇ, ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਆਪ ਦੀ ਪ੍ਰੈਜੈਂਸ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਗਏ ਹੋ, ਤੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਫਿਰ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਮੂਰਖ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਿਉਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਫਰੈਂਡਲੀ ਮੈਚ ਖੇਡੋਗੇ? ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਧਰਨੇ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿਸਾਨੀ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਕੀ ਨੈਤਿਕਤਾ ਰਹਿ ਗਈ? ਲੀਡਰ ਆਫ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੀ ਕੁਰਸੀ ਛੱਡ ਕੇ ਹੁਣ ਇਕੱਠੇ ਬੈਠੋ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੂਰਖ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾ ਕਰੋ। ਪਬਲਿਕ ਸਭ ਜਾਣਦੀ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਇਹਦੇ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਟਿੱਪਣੀ ਕਰੋਗੇ ਵੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਗੱਠਜੋੜ ਹੋ ਗਿਆ। ਭਾਈ ਸਾਡਾ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ, ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਸਪਸ਼ਟ ਹੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਓਫਿਸ਼ੀਅਲੀ ਅਨਾਊਂਸ ਕਰਤਾ। ਔਰ ਓਫਿਸ਼ੀਅਲ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਦੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਗਾਂਧੀ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ, PPCC ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੂੰ, ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੂੰ ਔਰ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ, ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਕਾਂਗਰਸ ਅਨਟੱਚੇਬਲ ਹੈ। ਕਾਂਗਰਸ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦਾ, ਦੇਸ਼ ਦਾ ਬੇੜਾ ਗਰਗ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਅਤੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੇ ਕੀਤਾ। ਹੁਣ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਮੂੰਹਾਂ ਨਾਲ, ਕਿਹੜੇ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੋਗੇ ਕਿ ਜਹਾਜ਼ ਕਿਵੇਂ ਵਰਤਦਾ ਸੀ, 1000 ਕਰੋੜ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ 'ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਲਾਉਂਦਾ ਸੀ, ਕਿਸਾਨੀ ਨੂੰ MSP ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਅਨਮੋਲ ਗਗਨ ਮਾਨ, ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ, ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮਿੰਟਾਂ ਸਕਿੰਟਾਂ 'ਚ ਦੇਵਾਂਗੇ ਹਰ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ, ਜ਼ਰੂਰ ਸਪਸ਼ਟੀਕਰਨ ਦਿਓ। ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਹੋਰਨਾਂ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਅਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਗੱਠਜੋੜ ਹੈ, ਪਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਗੱਠਜੋੜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਸਹਿਮਤੀ ਬਣਦੀ ਦਿਖਾਈ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੀ। ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਇਸ ਇੰਡੀਆ ਗੱਠਜੋੜ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਹੁੰਗਾਰਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਕਾਂਗਰਸ ਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਗੱਠਜੋੜ ਤੇ ਭਾਜਪਾ ਆਗੂ ਮਨਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਿਰਸਾ ਨੇ ਤਿੱਖੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਬਿੰਨੇ ਨੇ। ਸਿਰਸਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਖਿਲਾਫ਼ ਹੀ ਅੰਨਾ ਹਜ਼ਾਰੇ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਰਾਮਲੀਲਾ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਅਨਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਉਸੇ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੇ ਆਪਣੀ ਅਲੱਗ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਪਾਰਟੀ ਬਣਾਈ। ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੇ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਚੋਣ ਲੜੀ ਤੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣ ਗਏ। ਸਿਰਸਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਘੁਟਾਲਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ।
केजरीवाल ने तो अपने बच्चों की सहु खा के कहा कि वह कभी कांग्रेस का समर्थन नहीं लैणगे। हुण किहड़े मूंह नाल कांग्रेस नाल गठजोड़ कर रहे हैं? सिरसा ने कहा सत्ता दे लालची केजरीवाल भी हुण भ्रष्टाचार च पूरी तरह डुब चुके ने। इंडिया गठजोड़ के तहत आम आदमी पार्टी अते कांग्रेस ने इकट्ठिया रल के लोकसभा चोणां लड़न दा फैसला किया। इस दे चलदिआं आम आदमी पार्टी अते कांग्रेस वल्लों सांझे रूप दे विच प्रैस कॉन्फ्रेंस भी की गई है, जिहदे विच सीटां दी वंड दे उत्ते चर्चा हुई है। इस गठजोड़ नूं लै के विरोधियों ने निशाने साधने शुरू कर दिते ने। भाजपा दे सीनियर लीडर मनजिंदर सिंह सिरसा ने भी इस मामले ते अपना प्रतिक्रम दिता है। मनजिंदर सिरसा ने सीधा निशाना आम आदमी पार्टी सुप्रीमो अरविंद केजरीवाल दे उत्ते साध्या। उन्हां कहा कि किसे वेले केजरीवाल गांधी परिवार नूं भ्रिष्ट दसदे सी ते हुण अरविंद केजरीवाल ने ही उन्हां दे नाल गठजोड़ कीता है। अरविंद केजरीवाल जो कल तक कांग्रेस को भ्रष्ट करप्ट और गांधी परिवार को सबसे बड़े लुटेरे बताते थे, अनेकों बार आपने सुना, लेकिन मैं दो उनके ट्वीट आपको पढ़कर सुनाना चाहता हूं। 2016 में कहते थे, मोदी जी को ज्ञान देते थे कि वाई इज पीएम साइलेंट ऑन अगस्टा। कहते थे दैट शुड दे नेम्ड इन इटली कोर्ट ऑर्डर बी इमीडिएटली अरेस्टेड एंड इंटरोगेटेड। जो इटली की कोर्ट में जिनके नाम आए उनको इमीडिएटली अरेस्ट करना और इंटरोगेट नहीं करना चाहिए। जबकि सीबीआई कहते थे मेरे पे रेड क्यों कर रही है। और 2012 में तो कहते थे अगर कैग ना होता तो कांग्रेस देश को अभी तक बेच चुकी होती। जो कांग्रेस को कहते थे कि ये देश को बेच चुकी होती, अब उस कांग्रेस के साथ अलायंस करते हैं। 4 पर हम लड़ेंगे, 3 पर वो लड़ेंगे। इससे बेईमान और इससे लुटेरा मानसिकता इंसान दूसरा आपको नहीं दिखेगा जिस लेवल पे अरविंद केजरीवाल है। दस दी कि सारियां सियासी धिरां लोकसभा चोणां नूं लै के पूरी तैयारी दे विच ने। जोर शोर दे नाल चोण प्रचार किया जा रहा है। भाजपा नूं टक्कर देण वास्ते आम आदमी पार्टी अते कांग्रेस सने होरना कई धिरां ने मिल के इंडिया गठजोड़ बनाया है। हुण देखना होवेगा कि आने वाले समय दे विच इस गठजोड़ नूं किन्नी क कामयाबी मिलती है। देश भर च अज श्री गुरु रविदास जी का आगमन पुरब बड़ी ही श्रद्धा ते सत्कार नाल मनाया जा रहा है। पंजाब दे मुख मंत्री भगवंत मान ने इस पवित्र दिहाड़े दी संगता नूं वधाई दित्ती है। इस दे नाल ही मुख मंत्री ने श्री गुरु रविदास मैमोरियल श्री खुरालगढ़ साहब संगता नूं समर्पित कीता है। सीएम मान ने कहा कि वह खुद नूं बहुत बड़भागे समझते हैं कि यह सेवा उन्हां दे हिस्से आई। श्री खुरालगढ़ साहब की धरती ते श्री गुरु रविदास जी महाराज 4 साल 11 महीने 2 दिन रहे सन। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी विच दर्ज श्री गुरु रविदास जी की पावन बाणी कुल लोकाई नू एके अते बराबरता की सेध दिंदी है। सीएम मान ने कहा कि श्री खुरालगढ़ साहिब नू वड्डा टूरिस्ट सेंटर बनाया जाएगा। पंजाब सरकार वल्लों श्री गुरु रविदास जी दे आगमन पुरब मौके राजपद्री समागम दा आयोजन किया गया। सूबे दे मुख्यमंत्री भगवंत मान इस समागम दे विच खुरालगढ़ साहब पहुंचे। मुख्यमंत्री भगवंत मान ने खुरालगढ़ साहब विखे बनाया गया मेमोरियल संगत नू समर्पित किया। इस मौके भगवंत मान वल्लों संगत नू संबोधन भी किया गया। अज श्री गुरु रविदास जी महाराज दा 647वां आगमन दिवस है। पूरी दुनिया च श्री गुरु रविदास जी महाराज का ये जिहड़ा प्रकाश उत्सव है वह मनाया जा रहा है। सारयां नूं मेरे वल्लों बहुत बहुत वधाइयां, बहुत बहुत मुबारकबाद। परमात्मा सानूं बल बख्शे, असीं गुरु के चरणां च लगे रहीए और गुरु के चरणां चों उन्हां दे जिहड़े सेध है वो लेंदे रहिए। सो सारयां नूं मेरे वल्लों बहुत बहुत मुबारक, बहुत बहुत वधाइयां दिंदा। मैं गुरुद्वारा साहब की जिहड़ी कमेटी है, प्रबंधक कमेटी खुरालगढ़ की, उन्हां दा भी धन्नवाद कि उन्होंने मैनू इत्थे बुलाया। अज दे दिन मैं अपने आप नूं किस्मत वाला समझ रहा, मैं अपने आप नूं भागशाली समझदा कि मैनू अज उस धरती ते आउण दा मौका मिलिया जिथे श्री गुरु रविदास जी 4 साल 2 महीने 11 दिन रहे। जो साड़ी सरकार आई, मैं जिस तरह केवल सिंह जी ने दस्या, मैं इत्थे आया मत्था टेकन, तो मैनू ये कहंदे तुसी मुख्यमंत्री बन जाना, तो साड़ियां मंगा ने पहला आलिया ने कई बठल भी चक के लै गए। ठेकेदार हाईकोर्ट जा वड़िया, पैसे पूसे पता नहीं किधर गए, आए साढ़े ना तो होणगे गए पता नहीं किधर। मैं कहा जी नीयत साफ नहीं होनी उन्हां दी, साड़ी नीयत साफ है। अज इस धरती ते खड़ के मैं इन्हां नूं कहा, मैं कहा जी सानू आ लैण दिओ, असी एक यादगार ऐसी शानदार बनावांगे
पूरी दुनिया देखण आया करूगी। आज देख के जायो जो अजैब घर ते यादगार बन रही है, खुरालगढ़ साहब नूं असीं एक बड़ा टूरिस्ट सेंटर बना देंगे। दस दी कि सूबे भर दे विच श्री गुरु रविदास जी दा आगमन पुरब श्रद्धा अते उत्साह दे नाल मनाया गया है। वड्डी गिनती च संगत गुरु घरां च नतमस्तक होई। मुख्यमंत्री भगवंत मान ने कहा है कि इस स्थान नूं होर भी प्रफुल्लित कीता जाएगा। ते सन हुण तक दी खबरां जल्दी जल्दी एक बार फिर नजर पाउनी आ चोणवीआं खबरां ते। किसान अंदोलन दे 12वें दिन वी शंभू अते खनौरी बॉर्डर ते डटे रहे पंजाब दे किसान। किसानां ने दिल्ली मार्च करन दा फैसला 29 फरवरी तक टालिया। अज भी नहीं हो सकिया शुभकरण सिंह दा पोस्टमार्टम। पुलिस ने वधाई रजिंद्रा हस्पताल दी सुरक्षा। नवजोत सिंह ने भगवंत मान नूं दस्या कमजोर मुख्यमंत्री। सिद्धू ने किसानां ते गोलियां चला रहे पुलिस मुलाजम दी वीडियो सांझी करदिआं कहा इस जुल्म प्रति सूबा सरकार मूक दर्शक बनी। सिद्धू दे नाल ही प्रगट सिंह ने विन्ने सीएम मान ते निशाने। सुखपाल खैरा ने मान ते लगाए केंद्र ते हरियाणा सरकार अगे गोडे टेकन दे इल्जाम। खैरा ने कहा मान सरकार ने हरियाणा पुलिस दी गुंडागर्दी खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कीती। सरकार चाहती तां आरोपियां ते दर्ज कीता जा सकदा सी जीरो FIR। किसानां दे धरने विच पुज्जे श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी दे प्रधान हरजिंदर सिंह धामी। धामी ने कहा हरियाणा सरकार ने पंजाब दी हद ते चीन पाकिस्तान वांग पक्के बॉर्डर बनाए। अजिहियां घटनावां सिखां नूं करवांदियां ने बेगानगी दा अहसास। अते कांग्रेस ते आम आदमी पार्टी ने आगामी लोक सभा चोणां लई कीती सीटां दी वंड। दिल्ली दीआं 4 सीटां ते आप अते कांग्रेस 3 सीटां ते लड़ेगी चोण। चंडीगढ़ सीट ते उतरेगा कांग्रेस दा उम्मीदवार। पंजाब च दोवें पार्टियां अलग अलग लड़नगीआं। इस दे नाल ही खबरां दा बुलेटिन खत्म हुंदा है। मैनूं रचना सेवक नूं दे दिओ इजाजत। तुसीं वेखदे रहो TV पंजाब।